अतुल जी, आपको किसी ने दिल से याद किया है। कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए मिस्टर अतुल। फोन बज रहा है आपका बहुत देर से। हेलो मिस्टर अतुल, प्लीज पिक अप द कॉल। फोन उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा मिस्टर अतुल जी। बहुत ही पर्सनल कॉल है सिर्फ आपके लिए। प्लीज मिस्टर अतुल पिक अप द कॉल।